सो हाय गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। सो गाइस, आज की वीडियो जो है वो आ रही है 2019 नवंबर के बाद शायद आज वीडियो आ रही है नए साल के फरवरी महीने में। वीडियो है एंटी थीफ सिक्योरिटी अलार्म के ऊपर। किक स्टार्ट बाइक में हम इंस्टॉल कर रहे हैं। वीडियो के एंड में 5 इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उनको जो है आप ज़रूर एक तरीके से देखना वीडियो को एंड तक। और ये रिक्वेस्टेड वीडियो है, पूनिया साहब हमारे, उनकी तरफ से इंस्टाग्राम पे जो है उन्होंने मैसेज किया था मुझे इस वीडियो को बनाने के लिए। We get lost, we can get high. Because me gone, I feel alive. Anywhere, anyway, I will love you. We rule the world, just you and I. Just let me down, we walk the line. But now nothing's gone wrong, I'll take a shot for you. सो गाइज़, अपने पास जो है ये अपनी पूरी एंटी थीफ सिक्योरिटी अलार्म की जो डिवाइस है, ये इसकी वायरिंग है। वायरिंग जो ब्लैक आप देख रहे हो एक्सटेंड कर रखी है, वो अभी मैं आपको बता दूंगा कैसे होनी है। ये इसका जो डिवाइस से जो सिग्नल आते हैं ये वो है, और ये इसका बजर है। बाकी ये जो इसके कपलर है, कोई वायर कटिंग नहीं करनी है, ना कुछ ऐड करनी है अपनी तरफ से। अगर आप स्कूटी पे लगा रहे हैं तब तो आपको कोई भी वायर एक्सटेंड करने की ज़रूरत नहीं है, पर बाइक में थोड़ा ज़रूरत पड़ेगी। जो आपकी येलो वाली वायर है इसमें 2, ये आपकी जाएंगी जो सीट के नीचे इंडिकेटर की वायर होती है वहाँ। तो ये दोनों राइट और लेफ्ट इंडिकेटर में जो है ये लग जाएगी। अगर आपकी सेल्फ स्प्लेंडर है, सेल्फ स्टार्ट गाड़ी है, तो ये जो इसके स्टार्टर में जाएगी। पर हम जो है किक स्टार्ट बाइक में जो ये कर रहे हैं तो ये इसका कोई काम नहीं है, इसलिए मैंने इस पर टेप लगा दिया है। जो रेड वाली वायर है सी में, ये जाएगी आपकी बैटरी के पॉजिटिव पे, और जो ब्लैक वाली है वो जाएगी इसके नेगेटिव पे। और जो ये 3 वायर बच गई हैं, इन 3 वायरों को आपने एक्सटेंड करना है इतना, क्योंकि आगे इसको हमने हेडलाइट पे ले जाना है। तो ये ऑरेंज वाली वायर जो है इग्निशन के अंदर जाएगी, और जो ये बाकी जो वायर है इनका भी जो है वर्क है, तो मैं वो आपको बाइक पे ही बताऊंगा। सो गाइस, जो अपनी ये है येलो वाली, इनको इंडिकेटर में लगाना है। इंडिकेटर के कौन से, ये वाले आप देख रहे होंगे। इन वाली जो है उसमें कोई यूज़ नहीं करना आपका, इन दो का जो है कनेक्शन करना है। ये रेड और ब्लू देख रहे हैं, इन दोनों को निकालना है। और इनमें आपने क्या करना है, एक एक वायर जो है इसके अंदर लगा देनी है, एक इसमें और एक उसमें। और जो दूसरी वाली है येलो वायर, उसको इसमें लगा देंगे। ये कनेक्शन हो चुका है यहाँ पे। अब बारी आती है ब्लू की। अगर ब्लू आपकी सेल्फ स्टार्ट स्प्लेंडर है तो यहाँ नीचे आपका जो एक फ्लैशर होता है उस पर लगेगी, पर हमारे इसमें फ्लैशर नहीं है क्योंकि ये सेल्फ स्टार्ट नहीं है, तो इसका कोई काम नहीं है। रेड एंड ब्लैक जो है यहीं पे लग जाएंगी, एक ब्लैक नेगेटिव पे और रेड वाली जो है पॉजिटिव पे लग जाएगी। तो इसके बाद बचती है आपकी 3 वायर। ये 3 वायर आपकी बचती है, इन 3 वायरों को आपने एक्सटेंड करना है और सीट के नीचे ही नीचे लाते हुए फ्रंट में यहाँ अपने इस कपलर पे लानी है। सो गाइस, जो ऑरेंज वाली वायर है आपकी, इसमें ये जाएगी यहाँ से ब्लैक में। और ब्लैक वाली वायर कौन सी है, ये दिख रहा है आपको कपलर, ये वाली ब्लैक। और जो ग्रे वायर है इसी में, यहाँ से वायर को एक्सटेंड किया है हमने इतने तक, ये पुरानी वही वाली वायर है। इसमें जो ये है ग्रे वायर जाएगी इसी कपलर के इसके पीछे वाले में, वो ग्रीन सेक्शन है जो ग्रीन वाली वायर उसमें। और ये वाली जो ब्लैक वायर है ये हेडलाइट की है, डायरेक्ट कनेक्शन करने की। तो ऑरेंज को हम इसी में डालेंगे, ग्रे वाली को ग्रीन में डालेंगे, और लास्ट बचती है अपने पे पिंक वाली। ये पिंक है, हल्की सी कैमरे में वाइट सी दिख रही होगी बट ये पिंक है, यहाँ दिख रही होगी आपको। ये पिंक वाली को जो है हम डालेंगे इसी कपलर के इस साइड में। यहाँ से दिखाता हूँ मैं आपको नीचे साइड से। इसमें जो ब्लैक और वाइट सी है एक वायर, मतलब ब्लैक पे वाइट लाइन भी है, ये पिंक वाली इस पे जाएगी। तो कनेक्शन अभी हम कर देते हैं पूरे, फिर मैं आपको जो है दिखाता हूँ। ये ब्लैक है, उसको यहाँ डाल दिया। अब डालनी है जो अपनी ग्रे वाली है, तो ग्रे है येलो वाली, तो येलो वाली को डालेंगे हम ग्रीन में। वायर को थोड़ा ढंग से, अगर आपको परमानेंट करना है तो आप इन कपलर खोल के लगानी है, मतलब एक तरीके से ये है, वायर कट नहीं करनी है, कपलर खोल के लगाना है उसके अंदर।
फाइनली गाइस जो हमारी वायरिंग थी वो सब हो चुकी है। जो अपनी ऑरेंज थी वो आ चुकी है ब्लैक वायर पे। अपनी ये जो ग्रे वाली थी वो ग्रीन पे आ चुकी है, और जो लास्ट थी पिंक वो इसी साइड हमने देखिए यहाँ पे इस वाली में डाल दिया। अगर आपको परमानेंट करना है तो आपने क्या करना है, ये कपलर को यहाँ से खोलना है एंड इन सब के अंदर वायर फंसा के तब इन सबको फिट कर देना, अगर परमानेंट रखना है तब। और अब जो है हम इस पर अपनी जो है डिवाइस लगा लेंगे, और पॉजिटिव को यहाँ, ये रेड को मतलब यहाँ पे, और ब्लैक को इधर भी। आप कहीं नट पे भी आप जो है इसे दे सकते हैं। Give me your love, give me clouds, never let you go. Give me your love, give me clouds. तो हमने यहाँ पे लगा दिया है, और ब्लैक वाली को इस पे नेगेटिव पॉइंट पे। इस चीज़ का आपने खास ख्याल रखना है। और कपलर को कभी भी जो है अलार्म के साथ नहीं लगाना है, जो उसका स्पीकर है मतलब उसके साथ हमेशा पहले इसे ऐसे ही ट्राई करें। ये ऑटोमेटिक साउंड करता है वैसे जो डिवाइस। सो गाइज कभी भी जब आपने ये लगाना है तो इससे पहले जो आपने स्पीकर नहीं लगाना है। स्पीकर यहाँ पे से लगेगा। स्पीकर इसलिए नहीं लगाना है क्योंकि स्पीकर की जो साउंड है वो 125 डेसिबल की है, और वो एकदम आप पे झटका सा पड़ जाएगा एकदम जैसे ही वो बजेगा। तो आप अगर काम कर रहे हैं तो पहले इसको ऐसे ही काम करना है आपने बिना उसके। तो हम एक बार चाबी चेक कर लेते हैं, या फिर मैं इसको हिलाता हूँ तो आप देखना इंडिकेटर जलेंगे। ये देखिए, और इस पर साउंड आ रही होगी। तो आपने सुना भी हल्की साउंड आ रही थी। अगर हम स्पीकर ऐड कर लेंगे तो तेज़ सी साउंड आएगी। वो जो साउंड थी वो इसकी ऑटोमेटिक अंदर से थी। तो इसका मतलब ये काम जो वर्किंग अपनी पूरी कर रही है मशीन। और इसको अब हम पूरा बंद कर देते हैं और बाकी तब हम चेक करते हैं। तो दोस्तों अपने जो है पूरा जो पूरी जो फिटिंग थी वो कर दी है। ये असेंबली को कभी भी यहाँ नहीं डालना। तो यहाँ पे जो है डिवाइस नहीं लगानी है। स्पीकर हमने इसके नीचे कर दिया है, टैंक के नीचे। और ये जो यहाँ रखी है, यहाँ रखेंगे तो एयर सप्लाई जो है गाड़ी पे ढंग से नहीं हो पाएगी। गाड़ी जो है वो हो चुकी है एकदम फिट। और अब हम चेक करते हैं इसे पूरी। हमने जो असेंबली है इसकी पूरी फिट कर ली है। अब एक बार चेक करते हैं। अभी जैसे गाड़ी ऑन में रखी हुई है हमने, अगर हम इसे करते हैं ऑफ़, अभी ऑन है गाड़ी। तो ये हमने साउंड थोड़ा कम कर दिया। अगर इसके बाद आप इसे हिलाते भी हो तो गाड़ी जो है साउंड करना शुरू कर देगी, जैसे देखते हैं। तो ये देखा आपने, गाड़ी जो है साउंड कर रही है। इसे बंद करने के लिए फिर से लॉक वाला बटन, अगर ये अनलॉक वाला बटन दबाएंगे तो उसके बाद अनलॉक हो चुकी है। वैसे ही अगर आपको जो पार्किंग में अगर ढूंढना है कि आपकी गाड़ी कहाँ खड़ी है, अंधेरे में आपको पता नहीं चल रहा है, तो आपने ये वाला दबाना है। उससे इंडिकेटर जो है आपके चालू हो जाएंगे। मैं दिखाता हूँ आपको। ये वाला जलाना है, तो उससे क्या है गाड़ी कहाँ खड़ी हुई है आपकी वो पता चल जाएगा। और ये वाला है स्टार्ट के लिए, यानी कि सेल्फ़। अगर आपकी गाड़ी पे सेल्फ़ है तो इसे दबाने से गाड़ी ऑन हो जाएगी, स्टार्ट हो जाएगी मतलब। और अब हम इसे जो है ऑन कर लेते हैं। ऑन है शायद। होप गाइस ये वीडियो आपको पसंद आई। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें जो एंटी थीफ सिक्योरिटी अलार्म लगाने की सोच रहे हैं। किक स्टार्ट बाइक है पर उनके पास, तो वो इस अलार्म को लगा सकते हैं बेझिझक। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर दबाएं, जिससे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल जाएंगे। 5 पॉइंट्स की जो हम बात कर लेते हैं, जो मैं आपको बता रहा था वीडियो की स्टार्टिंग में, तो वो मैंने 5 पॉइंट लिखे हुए हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। जो 5 पॉइंट है उनके ऊपर हम बात कर लेते हैं। जो एंटी थीफ सिक्योरिटी अलार्म है वो जो है किक स्टार्ट बाइक पे अगर आप लगा रहे हैं तो वो सिर्फ जो है एंटी थीफ का ही काम करेगा, उस बाइक को स्टार्ट नहीं करेगा। अगर आपकी बाइक पे मोटर नहीं है, स्टार्टर नहीं है, तो वो इसका मतलब ये नहीं है कि ये लगाने से आपकी बाइक स्टार्ट हो जाएगी। तो नंबर 1 पॉइंट हुआ है बैटरी स्विच को जो है बैटरी ड्रेन होने का खतरा है या नहीं। तो जी हाँ, इसमें जो है आपकी बाइक की बैटरी ड्रेन होगी ही होगी 99.9%। तो उसके लिए आपने क्या करना है,
एक स्विच को बैटरी के जहाँ पे हमने रेड वाली वायर लगाई थी वहाँ पे आपको उसे लगाना है उस स्विच को। और उससे क्या है, अगर आप बाहर कहीं बाइक खड़ी करते हैं जहाँ पे आपको लगता है कि इस चीज़ की ज़रूरत है, जो डिवाइस आपने लगाई है, तो वहाँ पे उस स्विच को ऑन करके आप वो डिवाइस को ऑन कर सकते हैं। और अदरवाइज़ अगर आपने घर के अंदर खड़ी करी है तो उसके बाद उसे आप ऑफ़ कर देंगे तो बैटरी जो है जो ड्रेन होने से बचेगी। अभी जैसे मेरी बाइक में मैं कमरे में बैठा हूँ, बाइक जो है नीचे खड़ी है जैसे, तो उससे क्या उसमें क्या हो रहा है, अभी रिमोट से मैं अगर ऑन करता हूँ यहाँ से तो वो गाड़ी जो है साउंड करना शुरू कर देगी। इसका मतलब ये है कि जो उसका डिवाइस है उसमें अभी भी करंट फ्लो हो रहा है बैटरी से। तो इसका मतलब वो बाइक आप ऑफ रखो या कहीं भी खड़ी रहो, वो जो है मशीन चालू है। तो इस वजह से स्प्लेंडर में 2.5 एम्पेयर की बैटरी होती है, वो ड्रेन हो जाएगी आपकी। तो इस वजह से आपको एक स्विच लगाना ज़रूरी है। नॉर्मल है जहाँ पे हमने पॉजिटिव बैटरी पे दिया था उसके बीच में बस उस रेड वायर को बीच से काट के एक स्विच लगा लेना है। और उस स्विच को आप अपने कहीं भी सीट के नीचे या सॉकर के बगल में जो डंडा होता है लोहे का, उस पर कहीं पे भी आप उस स्विच को लगा सकते हैं जहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकें उसे। इंडिकेटर इसमें चारों वर्क करेंगे, मेरे उसमें दो फ्रंट में है नहीं, तो इंडिकेटर आपके अगर चारों हैं तो चारों के चारों ब्लिंक करेंगे। पानी के लिए क्या है ये, मतलब पानी से ख़राब होएगा जी हाँ। स्पीकर अगर आपके जो सायरन है उसे आपने पानी से ज़रूर बचाना है, तो उसको आप सीट के नीचे कहीं इंस्टॉल करें तो ज़्यादा बढ़िया है। वायरिंग जो है प्रॉपर करनी है। आपने देखा कितनी वायरिंग की जो है इसमें दिक्कत थी, यानी कि बहुत सारी जगह हमने वायरिंग कट एक्सटेंड करी है। तो उस वजह में आपको क्या करना है, वायरिंग पे टेपिंग वगैरह पूरी कर लें। और डबल टेप जो है वो आपको इस गाड़ी के जो डिवाइस और स्पीकर है उस दोनों के लिए मिलेगा। मैंने इंस्टॉल नहीं किया क्योंकि मुझे परमानेंट रखना है नहीं, तो इस वजह से आपको जब लगाएंगे तो आपको डब्बे में डबल टेप ज़रूर मिलेगा। तो आप उसे लगा लें और एक तरीके जहाँ आपको फिक्स रखना है उसे, तो वहाँ पे आप उसको आराम से लगाएं। तो होप गाइस ये वीडियो आपको पसंद आए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अगली वीडियो तक सीट बेल्ट पहन कर ड्राइविंग कीजिए, हेलमेट लगा के राइडिंग कीजिए, ड्रिंक एंड ड्राइव को अवॉइड करें, सुरक्षित चलें, दूसरों को भी सुरक्षित रखें। धन्यवाद।